Good morning. Today we will discuss about pre-operative consideration or preparation. प्री-ऑपरेटिव कंसिडरेशन का मतलब है सर्जरी करने से पहले जो प्रिपरेशंस की जाती है। फर्स्ट है, जिस एनिमल की सर्जरी करनी है उसको प्रॉपरली आइडेंटिफाइड करना चाहिए। यदि आइडेंटिफिकेशन ऑफ एनिमल को प्रॉपरली रिकॉर्ड नहीं किया जाता है तो रॉन्ग एनिमल की सर्जरी होने के चांसेस रहते हैं। जैसे ओपन यार्ड सिस्टम है, उसमें प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन नहीं किया जाए तो रॉन्ग एनिमल को कास्ट्रेट करने के चांसेस रहते हैं। यदि एनिमल्स के रेडियोग्राफ हैं वो मिक्स हो जाए और प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन मार्क्स ना हो तो रॉन्ग एनिमल की सर्जरी होने के चांसेस रहते हैं। तो इन प्रॉब्लम से बचने के लिए आइडेंटिफिकेशन ऑफ एनिमल है वो इम्पोर्टेंट है। एनिमल आइडेंटिफिकेशन के साथ जिस पार्ट को ऑपरेट करना है उसकी आइडेंटिफिकेशन भी इक्वली इम्पोर्टेंट है। एनिमल के ऑनर से डिजीज़ की हिस्ट्री लेनी चाहिए, जैसे क्लिनिकल साइंस, ड्यूरेशन ऑफ डिजीज़, स्टेटस ऑफ प्रेगनेंसी, डेट ऑफ लास्ट पार्चुरेशन एंड स्टेटस ऑफ मिल्क किल्ड है, उसे प्रॉपरली रिकॉर्ड करना चाहिए। यदि एनिमल का प्रीवियसली कोई ट्रीटमेंट किया गया हो तो उसकी इन्फॉर्मेशन भी लेनी चाहिए। यदि एनिमल है वो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल करके हॉस्पिटल में लाया गया हो तो कुछ आवर्स का रेस्ट देना चाहिए ताकि स्ट्रेस को कम किया जा सके। जनरल फिजिकल एग्जामिनेशन, कलर ऑफ म्यूकस मेम्ब्रेन, रेक्टल टेम्परेचर, पल्स एंड रेस्पिरेशन को रिकॉर्ड करना चाहिए। यदि एनिमल फेब्राइल स्टेट में हो यानी टेम्परेचर है वो हाई हो तो सर्जरी को टेम्परेचर नॉर्मल आने तक पोस्टपोन करना चाहिए। डिजीज़ के डायग्नोसिस में जो रूटीन टेक्निक्स हैं जैसे पाल्पेशन, परकशन एंड ऑस्कल्टेशन वो भी हेल्प करती है। एनिमल में लैब टेस्ट जैसे हीमोग्लोबिन, पीसीवी, प्लाज्मा टोटल प्रोटीन, प्लाज्मा यूरिया नाइट्रोजन एक्सेट्रा हैं वो करवाने चाहिए। साथ ही पैरासिटिज्म को ओवररूल करने के लिए फीकल एग्जामिनेशन भी करवाया जा सकता है। बट इमरजेंसी सिचुएशन हो तो उस कंडीशन में ये नेसेसरी नहीं है। यदि फैसिलिटी अवेलेबल हो तो स्पेसिफिक रेडियोग्राफ भी कर सकते हैं। डिहाइड्रेटेड पेशेंट हो तो सफिशिएंट फ्लूइड थेरेपी प्रोवाइड करनी चाहिए। ऑपरेशन है उसको प्रेफरेबली मॉर्निंग में करना चाहिए ताकि पोस्ट ऑपरेटिव ऑब्जर्वेशंस के लिए टाइम मिल सके। मेजर सर्जरी एंड जनरल एनेस्थीसिया से पहले 12 to 18 आवर्स और मोर टाइम का स्टारवेशन पीरियड प्रोवाइड करना चाहिए। यदि इमीडिएट सर्जरी करनी हो जैसे ऑटोमोबाइल एक्सीडेंट के केसेस में तो ये चेक करना चाहिए कि इंटरनल हेमरेजेस एंड रप्चर ऑफ ब्लैडर तो नहीं है। एनिमल की बॉडी से डर्ट और डस्ट को क्लीन करना चाहिए। इसके लिए लिक्विड सोप एंड वाटर से वॉश कर सकते हैं। नेक्स्ट है ऑपरेशन रूम। ऑपरेटिंग रूम है वो क्लीन, एयरी होना चाहिए और एडिक्वेट लाइट सप्लाई होनी चाहिए। फ्लोर, वॉल्स एंड डेस्क हैं वो क्लीन होने चाहिए। इंस्ट्रूमेंट टेबल और ऑपरेशन टेबल है वो सिंपली ऑर्डर में होने चाहिए ताकि रैपिड एंड थोरोली क्लीनिंग की जा सके। वॉश बेसिन है वो हॉट एंड कोल्ड वाटर सप्लाई प्रोवाइड करना चाहिए। कंडक्टिंग द ऑपरेशन, ड्यूरिंग ऑपरेशन एसेप्टिक टेक्निक्स हैं वो फॉलो करनी चाहिए। ऑल द इक्विपमेंट्स यूज्ड जैसे इंस्ट्रूमेंट्स हैं, गाउन्स हैं, टॉवल्स हैं एंड ग्लव्स है वो स्टेराइज्ड होने चाहिए। ऑपरेटिव एरिया की जो स्किन है उसको क्लिप्ड करना चाहिए, सेव्ड करना चाहिए और एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन से स्मेल्ड करना चाहिए। हैंड्स ऑफ सर्जन है वो क्लीन्ड होने चाहिए। स्टेराइल ग्लव्स, कैप्स, गाउन्स एंड मास्क हैं उन्हें यूज़ करना चाहिए। सर्जरी से पहले सर्जन इस चीज़ को इंश्योर करना चाहिए कि जितने इक्विपमेंट्स हैं, इंस्ट्रूमेंट्स हैं, ड्रग्स हैं और अदर आइटम्स जो ऑपरेशन के दौरान रिक्वायर्ड हैं वो प्रॉपरली अरेंज्ड होने चाहिए। एनिमल को रिस्ट्रेन करने के लिए नेसेसरी असिस्टेंस की रिक्वायर्ड हो तो वो प्री अरेंज्ड होना चाहिए। और सिंपल ऑपरेशन में भी
ऑनर है उससे रिस्क नोट है उस पर साइन करवाने चाहिए। सर्जिकल वुंड है उसमें कंटामिनेशन के चांसेस हो तो उन्हें प्रिवेंट करना चाहिए। वुंड है उसको हीलिंग तक प्रोटेक्ट करना चाहिए। ड्रेपिंग ऑफ पेशेंट है वो प्रॉपरली होनी चाहिए। ड्रेपिंग का मतलब है पेशेंट है उसकी स्किन को स्टेलाइज टॉवल से कवर किया जाता है एक्चुअल साइट ऑफ ऑपरेशन है उसको छोड़कर, ताकि साइट ऑफ ऑपरेशन है उसमें कंटामिनेशन है उसके चांसेस ना रहे। सर्जन को केस है उसकी रिकॉर्ड है वो प्रॉपरली मेंटेन करना चाहिए, जैसे डिस्क्रिप्शन ऑफ पेशेंट, आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, ऑनर्स नेम एंड एड्रेस, हिस्ट्री ऑफ केस, क्लिनिकल फाइंडिंग्स, टाइप ऑफ सर्जरी एंड पोस्ट ऑपरेटिव ट्रीटमेंट एंड आउटकम है उनको प्रॉपरली रिकॉर्ड करना चाहिए। थैंक यू।